शेर ने गरज कर पूछा, कौन है जो मुझसे टकराने की हिम्मत कर रहा है? जवाब आया, मैं वो अदृश्य योद्धा हूँ जो किसी के सामने नहीं झुकता। प्रतियोगिता शुरू हुई। पहले मुकाबले में भालू और चीता आमने सामने थे। चीता तेज था, लेकिन अचानक भालू बिना वजह गिर पड़ा, जैसे किसी ने उसे धक्का दिया हो। सब हैरान थे। अदृश्य योद्धा की चर्चा जंगल में फैल गई। अगले मुकाबले में हाथी सम्राट को हराने के लिए कोई तैयार नहीं था, मगर जैसे ही मुकाबला शुरू हुआ, सम्राट की सूंड खुद ब खुद उलझ गई और वह जमीन पर गिर पड़ा। आवाज आई, ये मेरी ताकत है। शेर को यकीन हो गया कि कोई ताकतवर अदृश्य योद्धा सच में मौजूद है।